अभी इस ट्रैक्टर ने इस लकड़ी को लोड करके इस दोनों ट्रैक्टर से इस ट्रैक्टर से उस साइड में लकड़ी पीछे है उसको खींचेगा। इस ट्रैक्टर के ऊपर लोडिंग होएगा सोनालिका के ऊपर। सौरा 735 आज दम लगाकर खींचेगा। जबरदस्त दम लगाना पड़ेगा, देखते हैं। हमारा मुंशी जी लकड़ी के पीछे लग गया है। बगल में स्वराज 735 ने ताकत लगाकर खींचेगा, देख सकते हो। ड्राइवर आ रहा है अभी अब खींचने के लिए। देखिए आ गया ड्राइवर, यही लड़का ड्राइवर, यही लड़का ड्राइवर है। अभी देखिए बैठ गया सीट पर। देखिए लकड़ी अभी चढ़ गया है ऊपर। हो जाती तो फेंक देते, फिर वो बोला